हेलो मिस्टर किशोर जी, आप कहाँ पर हैं? आपको किसी ने चाहने वाला दिल से याद कर रहा है। मिस्टर किशोर जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आप जल्द से जल्द उनसे बात कर लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर किशोर जी, आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। आप जल्द से जल्द उनसे बात कर लीजिए। हेलो मिस्टर किशोर जी, प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।